बुढ़िया जल्दी आ। हाँ पागल, क्या हुआ, क्या चिल्ला रहा है? बुढ़िया वो लोग मुझे परेशान कर रहे हैं, जल्दी उन्हें मारो चल के। पागल, तुझे सब मारते रहते हैं, क्या मैं खा रही अभी नहीं आ सकती? बुढ़िया तू पागल हो गई। भैया मुझे बचाओ, कोई नहीं बचा रहा है, प्लीज बचा लो। पागल समझता नहीं है, यहाँ मक्का सारे खा रहे हैं, गोरों पर बचाने नहीं देता, कुत्ता कमीना कहीं का पागल। अरे बुढ़िया उसकी बात सुनने वहाँ देख चल के क्या हुआ है? कुछ भी हुआ हो, मैं क्या करूँ, आ जाते हैं बाप बेटे दोनों मुझसे मदद मांगने आ जाते हैं। अरे बुढ़िया देख चल के तेरे पैसे लोग उठा के भाग रहे हैं। क्या ये लोग मेरे पैसे उड़ा रहे हैं? मैं पैसे मत बचा ले रहे, बचा ले पैसे, जल्दी जल्दी भागती हूँ अपने पैसे बचाने के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो जरूर सब्सक्राइब करना चैनल को और वीडियो को लाइक जरूर करना।